अमेरिका गया था तो एक ने मुझसे पूछा, इंडिया में आपका घर कितना बड़ा है? मैंने कहा प्रधानमंत्री आवास में रहता हूँ। होश उड़ गए साले के ये सुनकर। जर्मनी में गाली देने पर जेल होती है। शुक्र है यह कानून भारत में नहीं है। अपने इंडिया वाले तो मिनट मिनट में जमानत कराते फिरते। कौन कहता है कि दर्द सिर्फ मोहब्बत में होता है? मोबाइल चार्जिंग को लगा हो और 2 घंटे बाद पता चले कि बोर्ड का स्विच ऑन नहीं था, तब पता चलता है कि दर्द क्या होता है। आजकल के लोग प्यार और मोहब्बत में पड़ते हैं। मैं और मेरा दोस्त सिर्फ मुसीबत में पड़ते हैं। साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे।